निशान पीछे छोड़ना बहुत जरूरी होता है। इसकी वजह से दूसरे लोग समझ पाते हैं कि यहाँ कोई रुका था और ये जगह कैंप करने के लिए सेफ है। ओह, ऐसा है क्या? मैं ही लेकर आती हूँ। मैं आ गई। हाँ? ये फायरवुड नहीं, पूरा लॉग है। अरे सब ठीक है। ये रहा फायरवुड। क्या सारे एल्व्स ऐसे ही होते हैं? ये ब्लेड्स तो काफी स्ट्रांग लग रही है, जरा देखो तो। सिल्फ जैम्बिया। ओह, ये तो ए रैंक वेपन है। आज तक ऐसा कभी नहीं देखा। क्या मैं भी ये खा सकती हूँ? हाँ, क्यों नहीं? वाह, क्या कमाल की खुशबू है। डांगों का चोई टेक्सचर, सूप में सब्जियों का फ्लेवर गहराई तक महसूस हो रहा है। इतना हल्का फिर भी कितना रिच टेस्ट है इसका। दिल खुश हो गया। इतना भी कुछ खास नहीं है। तो तुम भी बोल रहे हो? पहले खाना निकलो फिर बोलना। तो तुम भी वोजराओ जा रहे हो क्या? हाँ, मुझे रियोहाई माइन से इद्रा ओर्स इकट्ठा करने की रिक्वेस्ट मिली है। तुम कहाँ जा रही हो? मेरी बहन लुटिकारा एक वाइट डिवाइन स्टीड चाहती है, इसलिए मैं उसे ढूंढने निकली हूँ। अचानक सीरियस हो गई। वैसे तुमने मुझे फिर से खाना खिला दिया। मेरा तुम्हारे ऊपर कर्ज बढ़ता ही जा रहा है। तो फिर एक काम करो, तुम ना मेरी बॉडीगार्ड बन जाओ। क्या कहा? बॉडीगार्ड? मतलब वो जो अपने मास्टर को बदमाशों और दुश्मनों से बचाता है, वही ना? हाँ, और साथ में मुझे थोड़ी बेसिक चीजें भी सिखा देना, जैसे बॉनफायर के लिए लॉक तोड़ना। तो क्या तुम बस इतना ही चाहते हो? इतना कम भी नहीं है जितना सुनने में लगता है। पता नहीं ये किस्मत है या फिर इत्तेफाक, पर तुमसे दोबारा मिलना शायद किसी इशारे जैसा था। मैं अपनी गॉडेस लेबेल आलिना का शुक्रिया अदा करती हूँ। मैं वेल वेरिटा ब्रोलाइट कुछ वक्त के लिए तुम्हारी बॉडीगार्ड बनकर तुम्हारे साथ चलूंगी। अच्छा, ठीक है। इतने तेज खर्राटे, भला कोई इसमें कैसे सो सकता है? नदी के उस पार डॉर्फ्स की सिटी है और आगे है रियोहाई माउंटेन रेंज। वाह, बिल्कुल होताका माउंटेन रेंज जैसा। होताका माउंटेन रेंज? यहाँ करने को तो बहुत कुछ है, पर पहले खाना खाते हैं। ये लीजिए बाप कंट्री की स्पेशलिटी, 3 प्लेट जूक मीट रोल। बहुत टेस्टी है। बिल्कुल वैसा ही है जैसा मेरे दोस्त ने बताया था। दोस्त? क्या वो भी एल्फ है? नहीं, वो एक लिजर्ड मैन है। अरे वाह, क्या बात है। पता है, मेरा भी एक लिजर्ड मैन दोस्त है। ओह अच्छा, मेरे दोस्त को तो स्टारफिश एम्पायर से होली ड्रैगन नाइट का टाइटल भी मिला था और लोग उसे ड्रैगन किंग ऑफ ऑनर कहकर बुलाते थे। रुको, ड्रैगन किंग ऑफ ऑनर? हाँ, उसने कहा था कि वो वेलकम जा रहा है, तो हो सकता है कि तुम मुझसे मिले ही होगे। मिले होगे नहीं ब्रोलाइट, मैं इससे अच्छी तरह मिल चुका हूँ। क्ले! वाह, मुझे नहीं पता था कि मेरे दोस्त आपस में भी दोस्त हैं। अरे क्लेस्टन, कितने दिन बाद मिल रहे हैं। वैसे एक बात कहूँ तो आखिर तुम बेलकाइम से बिना कुछ कहे ही गायब हो गए। हाँ, लेकिन मैंने गिल्ड को तो बताया था ना, कहा था कि बस छोटी सी ट्रिप पे जा रहा हूँ। बस वही तो प्रॉब्लम है, पूरी बात नहीं बताई थी। चलो ठीक है, अब बताओ कहाँ जा रहे हो तुम? क्या? रियोहाई माइन में इद्रा ओर्स लेने जा रहे हो तुम? क्या तुम्हें पता नहीं है कि तुम्हारे रैंक के लोग ऐसे क्वेस्ट ले ही नहीं सकते? हाँ पता है, पर वो लोग परेशान थे, तो ऐसे हालात में उन्हें अकेला कैसे छोड़ देता? क्यों है ना बी? वो जगह बहुत ही खतरनाक है। उम्मीद है पेमेंट अच्छी होगी, वरना बेवकूफ बन गए हो तुम। अरे नहीं, रिवॉर्ड तो बहुत बढ़िया है। मास्टर ग्रोथस मेरे लिए सबसे बेस्ट सिजर्स बनाने वाले हैं।
क्या? हाँ, दरअसल मैं एक स्किल्ड ब्लैकस्मिथ की बड़ी हेल्प कर रहा हूँ ना, तो हो सकता है कि शायद वो मेरे लिए कोई बढ़िया पॉट या फिर एग रोल पैन भी बना दे। मुझे अब तक ये समझ नहीं आया कि तुम अच्छे हो या अजीब हो। अरे गैदरर के लिए सिजर्स तलवार से ज्यादा काम की चीज है। चलो, अब हमें यहाँ से निकलना चाहिए। ताकेरू, डिजर्ट नहीं खाएंगे क्या? तुम आखिर कितना खाओगी यार? ठीक है तो मैं भी चलता हूँ तुम्हारे साथ। क्या क्या कहा तुमने? तुम्हारे साथ मैं भी आने वाला हूँ। सोचा अपना स्पीयर भी वो जराव जाकर ठीक करवा लो। हाँ लेकिन तो अब तुम भी ताकेरू के बॉडीगार्ड बनने वाले हो क्लेस्टन? रोलाइट! हाँ? क्या कहा तुमने? बॉडीगार्ड? हाँ, मैं ताकेरू के साथ वोजराओं तक उसके सफर में बॉडीगार्ड बनकर जा रही हूँ। अच्छा, बॉडीगार्ड, हाँ ये भी ठीक ही है। एक तरफ है बड़बोला पुराना समुराई और दूसरी तरफ है खूबसूरत भुलक्कड़ एल्फ।